तो दोस्तों, अगर आपके पास किसी भी कंपनी का एंड्रॉयड स्मार्टफोन है, उसमें अगर आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, बहुत बार ऐसा होता है कि आपके स्मार्टफोन में आपको आवाज़ सुनाई नहीं देती है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसके पीछे क्या क्या रीज़न होते हैं और आप लोग इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे कर सकते हैं। बट उससे पहले आपको वीडियो को लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो देखिए, बहुत बार ऐसा होता है कि आपके स्मार्टफोन में जो ब्लूटूथ होता है यहाँ पे गलती से ऑन हो जाता है और किसी डिवाइस में एयरबड में आपका आवाज़ आता है स्मार्टफोन का, तो इसमें आपको दिक्कत आती है। तो आपको एक बार चेक करना है आपका ब्लूटूथ कनेक्ट तो नहीं है। उसके बाद देखिए, आपको क्या करना है, आपके स्मार्टफोन में सेटिंग ऑप्शन ओपन करना है। सेटिंग ऑप्शन ओपन करने बाद नीचे की साइड में देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आता है साउंड एंड वाइब्रेशन। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, चेक करना है आपको यहाँ पे आपका स्मार्टफोन म्यूट तो नहीं है, मतलब कि ए वाला ऑप्शन अगर यहाँ पे ऑन है तो इसको आपको ऑफ कर देना है। उसके बाद रिंगटोन, नोटिफिकेशन, अलार्म, मीडिया, इन सभी वॉल्यूम्स को आपको यहाँ पे वैल्यू को यहाँ पे एक बार मतलब कि 70 to 80% कर देना है। उसके बाद देखिए नीचे की साइड में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब। अगर आपको यहाँ पे ऑप्शन नहीं मिलता है, आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए DND करके भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक करते हैं, उसके बाद देखिए ऊपर की साइड में यहाँ पे ए वाला ऑप्शन अगर इनेबल है तो सिंपली इसको डिसेबल कर देना है। उसके बाद देखिए बहुत बार क्या होता है कि आपके स्मार्टफोन में एयरफोन मोड ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। तो इसमें आप लोग क्या कर सकते हैं, आपके स्मार्टफोन में जो एयर प्लग लगाने का मतलब होता है यहाँ पे, उसमें आपको 2 से लेकर 3 बार उसको आपको अटैच करना है। उसके बाद फिर से आपको निकाल देना है उसको बाहर। बहुत बार ऐसा होता है ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है तो आवाज़ सुनाई देना बंद हो जाता है। उसके बाद देखिए आपको आपके स्मार्टफोन में कोई अपडेट अवेलेबल लिखा है, चेक करना है। बहुत बार ऐसा होता है अपडेट आने के कारण भी ये दिक्कत आती है। उसके बाद देखिए आपको लास्ट में क्या करना है, आपके स्मार्टफोन को एक बार रिस्टार्ट करना है, आपका प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाता है।